दोस्तों मानसून का मौसम जो है वो अभी अभी गया है और बहुत सी जगह तो मानसून पूरी तरीके से जा भी नहीं चुका है, लेकिन उसके जाने के साथ साथ में और मौसम के परिवर्तन के साथ में आपके जो पशु हैं उन पशुओं के अंदर बुखार की एक समस्या है जो नॉर्मल देखी जा रही है। बहुत से पशुपालक परेशान हो रहे हैं क्योंकि हमारे पशुओं के अंदर बुखार आ रहा है। अब आज जो मैं इस डेयरी फार्मिंग चैनल में जो चर्चा करूंगा वह बुखार के ऊपर ही करूंगा। तो नमस्कार दोस्तों, मैं देव शेखावत, आप देख रहे हैं आप ही का अपना यूट्यूब चैनल डेयरी फार्मिंग। डेयरी फार्मिंग में जैसे कि मैंने आपको बताया है कि यहाँ हम आपको देते हैं घरेलू नुस्खों से घरेलू उपचार, दूसरा पेड़ पौधे जड़ी बूटियों द्वारा एक सरल उपाय, सरल उपचार, सरल इलाज, ये हम आपको यहाँ पे बताते हैं। तो आप देखते रहिए डेयरी फार्मिंग चैनल। तो दोस्तों मैं शुरू करता हूँ कि यदि इस मानसून के मौसम में आप भी परेशान हैं कि आपके पशु के अंदर बुखार आ जाता है, तो सबसे पहले हमें क्या करना चाहिए, मैं आपको ये बिल्कुल सरल उपाय बता रहा हूँ जिसको अपना करके बिना डॉक्टर की मदद के आप शुरुआती तौर पर अपने घर से ही अपने पशु का इलाज कर लेंगे। सबसे पहले आपको करना क्या है कि आपको अपने रसोई घर में जाना है, वहां से 250 ग्राम नमक ले लीजिए और 50 ग्राम हल्दी पाउडर ले लीजिए। दोनों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए, मिला लीजिए। मिलाने के बाद में अपने पशु की जो कमर होती है, पीठ जो होती है, उस पीठ के ऊपर उसका लेप कर दीजिए। लेप करने के बाद में जो आपके पास में कंबल हो गरम या जैसे मोटी बोरियां हो वो है, उसके ऊपर अच्छे से ढक के उसको बिल्कुल पैक कर दीजिए और उसको ढका रहने दीजिए। उससे होगा क्या कि उस पशु को पसीना आएगा। पसीना आने के बाद में 1 घंटे बाद में आपके पशु का टेम्परेचर नॉर्मल हो जाएगा। तो ये छोटी छोटी जानकारियां हैं जो उपयोगी होती हैं आपके लिए और आपके बहुत काम की हैं, इसलिए वीडियो को पूरा देखें। मैं अभी और भी नुस्खे इसमें बताने वाला हूं, तो आप बने रहें डेयरी फार्मिंग चैनल पे। तो मैं आपको इसी तरह के नुस्खे बताता रहूंगा। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे एक सब्सक्राइब बटन है, उसको क्लिक करके सब्सक्राइब कर लें। उसी के साइड में बेल आइकन आएगा, उसको ऑल पे क्लिक कर दें। जब आप ऑल पे करेंगे तो हमारी जो वीडियो है उसका पहला नोटिफिकेशन आपके सामने जाएगा और हम आपके सामने उपस्थित हो जाएंगे। तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों। दूसरा क्या है, मैं आपको कुछ ऐसी चीजें और बताऊंगा, क्योंकि ये तो जो इलाज मैंने बताया वो था कि अगर आपके पशु के नॉर्मल बुखार है तो, और एक होता है थोड़ा सा अधिक बुखार और बार बार जैसे वो रिपीट कर रहा है, तो उसके लिए क्या करें। वैसे तो बाजार के अंदर देखो एलोपैथिक भी मौजूद है और एलोपैथिक से भी खूब इलाज हो रहा है। आजकल तो सिर्फ इलाज ही एलोपैथिक से हो रहा है, लेकिन आप आयुर्वेद तरीके से कैसे इलाज करें, वह भी एक अहिंसक नुस्खे द्वारा। अहिंसक नुस्खा वो होता है जिसमें हमारा पशु परेशान ना हो और किसी तरह की उसमें हिंसा ना हो। तो यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूंगा, आपको कुछ 4 चीजें बाजार से लेके आनी हैं, जिनमें सबसे पहले नंबर पे आती है हमारी तुलसा जी, जो कि हर घर की शोभा होती है। और इस तुलसा जी के अंदर, जैसा कि पहले भी शास्त्रों के अंदर बताया गया है, वेदों में बताया गया, तुलसा जी के बहुत गुण गाए गए हैं। तो तुलसा जी के गुण इसीलिए नहीं गाए गए, तुलसा के अंदर बहुत सी ऐसी कंटेंट होते हैं जिसके कारण हमारी बहुत सी बीमारियां दूर हो जाती हैं। इस तरह की बहुत सी इसमें चीजें होती हैं। तो आपको तुलसा जी लेनी है। दूसरा गिलोय का मैं जिक्र करता रहता हूं, गिलोय आपको लेना है, काल मेघ लेना है और सौंठ लेनी है। 4 आइटम हो गए, तुलसा जी, गिलोय, काल मेघ, सौंठ। और एक 5वें नंबर पे आएगा, वो होता है नौसादर। ठीक है दोस्तों, आपको 5 आइटम लेने हैं। मात्रा इनकी मैं आपको स्क्रीन के ऊपर आपको एक चार्ट दिखाई दे रहा होगा, यहां मैं आपको बता रहा हूं। सभी पशुओं की अलग अलग मात्रा होती है। आप इस चार्ट के अनुसार, आपका जो पशु है उस पशु के अनुसार इस चार्ट में दर्शाई गई मात्रा अपने पशु के लिए ले लें, क्योंकि एक देने का तरीका और मात्रा यह बहुत ज्यादा उपयोगी होती है। अगर आप इस चीज को फॉलो नहीं करेंगे तो आपको इस चीज का पूरा पूरा लाभ नहीं मिल पाएगा। तो यह जो चार्ट दिया गया है इसके अनुसार आप अपनी मात्रा ले लें। आपको करना क्या है कि जो ये आइटम दिखाई दे रहे हैं इनमें से आपको 4 आइटम लेने हैं, जिसमें से नौसादर को आप छोड़ दीजिए। तुलसा जी, गिलोय, कालमेघ और सौंठ,
इन सभी को अच्छे से कूट पीस करके चूरन बना करके और इसको बॉईल कर लीजिए। बॉईल होने के बाद में जब जितना आप पानी चढ़ाते हैं, जैसे आपने 2 लीटर पानी चढ़ाया तो वो 1 लीटर रह जाए, या 1 लीटर चढ़ाया तो आधा लीटर रह जाए। जब वह आधा रह जाता है पानी, तो उसके बाद में यह अपने पशु को पिला दीजिए। यह नुस्खा आपको दोनों टाइम, सुबह और शाम दोनों टाइम आपको यह नुस्खा देना है, और आप इसको कंटिन्यूअस 3 दिन रखिए। तो सबसे पहला तो ये हो गया। और दूसरा जो आपने नौसादर को अलग रखा था, नौसादर के साथ में आपको करना क्या है, नौसादर के साथ में आपको गुड़ मिलाना है और गुड़ मिला करके अपने पशु को दे देना है। मात्रा इसकी भी आपको चार्ट के अंदर दिखाई दे रही होगी, आपको ये नौसादर इतनी मात्रा में लेना है। गुड़ आप अपनी इच्छा अनुसार ले सकते हैं, वह इसके अंदर जितना मिल जाए एक लड्डू बनाइए और अपने पशु को खिला दीजिए। आपके पशु के पास में बुखार नाम की चीज रुकेगी भी नहीं। यह जो खुराक है, वैसे तो ये 6 डोज हैं, 3 दिन के हैं, लेकिन आपको 3 दिन तक इंतजार करने की जरूरत नहीं है। सिर्फ 2 खुराक यानी कि एक ही दिन के अंदर आपके पशु का जो बुखार है वह छूमंतर हो जाएगा। लेकिन बुखार आगे नहीं आए, दोबारा आपके पशु को परेशान नहीं करे, तो इसलिए मैं आपसे रिकमेंड करता हूं कि इस नुस्खे को आप 3 दिन लगातार ही दें। वैसे तो एक दिन में आपका पशु ठीक हो गया, लेकिन आप उसको 3 दिन तक ये लगातार दें। इसके साथ में ही एक सावधानी और है, जो इसके अंदर जैसे मैंने आपको बताया कि आपके पशु के अंदर ये फायदा करेगी, लेकिन इसका एक नुकसान भी है, और वह नुकसान आपको गौर से सुनना है। उससे पहले दोस्तों, अगर आप ये वीडियो यहाँ तक आप देख चुके हैं तो यह बात तो बिल्कुल निश्चित है ही कि आपको वीडियो अच्छी लग रही है, और ये वीडियो अच्छी लग रही है तो अधिक से अधिक अपने फ्रेंड सर्किल में, सोशल मीडिया में इसको शेयर कीजिए। और अगर आप इसी तरह से हमारे डेयरी फार्मिंग के अंदर पशुओं से रिलेटेड और दूसरी वीडियो देखना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर भी उन सभी के लिंक दिए गए हैं। अगर वहां पे आपको नहीं मिलते हैं तो ऊपर जो आई बटन है वहां पे भी आपको लिंक दिया गया है, यहां से आप क्लिक करके देख सकते हैं। और वीडियो के एंड में जब वीडियो खत्म हो जाती है तो वहां भी आपको वीडियो मिलती हैं, जिसमें एक प्लेलिस्ट होती है और एक हमारी एक वीडियो होती है, उनमें से भी आप किसी भी वीडियो को देख सकते हैं। तो मैं आपको बता रहा था कि इसकी सावधानी क्या करनी है। सावधानी दोस्तों यह रखनी है इसमें कि आपको यह जो नुस्खा है वह किसी भी हालत में प्रेग्नेंट यानी कि गाभिन पशु को नहीं देना है। यह मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अपने प्रेग्नेंट पशु को यह नुस्खा नहीं देना है, क्योंकि इस नुस्खे की तासीर गर्म है, और गर्म तासीर अक्सर हमारे गाभिन पशु को, प्रेग्नेंट पशु को नुकसान पहुंचा सकते हैं। इसलिए मैंने आपको पहले से ही आगाह कर दिया है, तो आप इस चीज के लिए सावधान रहिए। तो आज के लिए जो मैंने आपको बताया, मुझे उम्मीद है आपको ये हमारा नुस्खा, ये हमारी नॉलेज अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक जरूर करके जाइएगा। एक दोस्तों जाते जाते एक मेरी रिक्वेस्ट है, मैंने पहले भी आपसे कही थी, एक हमारा डेयरी फार्मिंग का हम मेंबरशिप का एक फॉर्म फिलअप करवा रहे हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर सदस्यता के लिए आप वो फॉर्म को पूरा भर दें, तो उससे आपको डेयरी फार्मिंग की सदस्यता निःशुल्क मिल जाएगी। दूसरा, आप किस किस जगह से हमें देख रहे हैं वह भी कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर डालें, ताकि हमको पता चल सके कि आपका प्यार हमें कहां कहां से मिल रहा है। तो देव शेखावत को दीजिए इजाजत, और मिलते हैं फिर से एक नई वीडियो के अंदर इसी डेयरी फार्मिंग चैनल में आपके सामने फिर से हाजिर होते हैं। तो नमस्कार दोस्तों।